सारे कनेक्शन फिट हो गए। तो सबसे पहले हम पावर को ऑन कर देते हैं और देख सकते हैं जैसे हम पावर को ऑन करेंगे तो हमारे गीजर पे ग्रीन लाइट जल जाएगी। अगर हमारा हीटर जब काफी ज्यादा गर्म हो जाएगा तो इसमें जो रेड ऑरेंज कलर की लाइट जलने लगेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इससे हम इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। अगर हमें कितना ज्यादा हीट चाहिए तो ज्यादा पे हम फिक्स कर सकते हैं। देख सकते हैं जहाँ पे ज्यादा लाइनिंग से कर्व लाइन ज्यादा है वहाँ पे मतलब ज्यादा हीट आपको मिलेगी। और देख सकते हैं अगर हमें नॉर्मल हीट पे रखना है तो वहाँ पे रख देंगे। जैसे ही उस टेम्परेचर पे पहुंचेगा तो ये रेड लाइट जल जाएगी और ऑटो कट ऑफ हो जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे हमें गरम गरम पानी मिल रहा है। तो हाई स्टील टैंक होने की वजह से इसमें जंग जल्दी नहीं लगती और फेरोग्लास टेक्नोलॉजी होने की वजह से जो आपके घर में हार्ड वाटर की सप्लाई होती है उसमें आने वाले जो भी केमिकल्स हैं इसकी लेयर पर नहीं बैठ पाते, जिससे टैंक की जो लाइफ है और ज्यादा अधिक बढ़ जाती है।